हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अवर न्यू वीडियो। तो यार आज की जो वीडियो है उसके अंदर हम जो है एक बहुत ही कूल प्रोडक्ट की जो है अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं। तो यार ये जो है मैंने अली एक्सप्रेस से मंगवाया है। इसमें जो है काफ़ी ज़्यादा जो है वो चीज़ें हैं तो जिनकी आज हम अनबॉक्सिंग करेंगे। मतलब कि पूरा जो है एक सेट है सेटअप का, ठीक है। तो उसकी जो है हम अनबॉक्सिंग करते हैं और साथ ही साथ सारी चीज़ें जो है मैं आपको दिखाऊंगा भी कि किस तरह की हैं और मतलब कि क्या प्राइस है इनकी, कितने जो है टाइम में डिलीवर हुई हैं मुझे। तो सारा जो है आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा। सो वीडियो को बिल्कुल भी मिस मत करना। विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम, लेट्स गेट स्टार्टेड। सो ये है यहाँ पे, जैसे कि आप देख सकते हो इसकी प्राइस जो है मैं यहाँ पे आपको मेंशन कर दूंगा। तो अभी जो है इसको अनबॉक्स करते हैं। तो ये जैसे कि आप देख सकते हो ये है हमारे पास सारी व्लॉगिंग किट। जैसे कि आप देख सकते हो इस तरह से जो है ये सारा सेटअप जो है हमारा लग जाएगा। देख सकते हो किट का नाम जो है वो 01LM है। तो ये किट का नाम है और उसके अंदर जो है ये सारी चीज़ें मौजूद है हमारे पास। इसको जो है हम ओपन कर लेते हैं यहाँ से। और इसके अंदर तो भाई साहब आप देख सकते हो ये सारी चीज़ें हमें जो है देखने को मिल रही हैं। इसके अंदर सबसे पहले तो हमारे पास ये एक रिमोट है जो कि एक सेल्फी स्टिक के लिए जो है होगा। तो इसको हम अटैच भी कर सकते हैं। तो ये सबसे पहले देख सकते हो कैमरा 360 iOS और ये एंड्रॉयड के लिए है बटन और ये iOS के लिए है। तो ये एक चीज़ है हमारे पास। उसके बाद जो है हमारे पास ये एक लाइट है जैसे कि आप देख सकते हो। तो ये लाइट भी काफ़ी अच्छी है जैसे कि आप देख सकते हो। इसके पीछे जो है आपको सेल वगैरह लगाने पड़ेंगे और आप जो है वो इसको चला पाओगे लाइट को। तो ये भी अच्छी बनी हुई है। इसके बाद जो है हमारे पास यहाँ पे ट्राईपॉड आ जाता है। तो ये ट्राईपॉड भी आप देख सकते हो। ये हमारे पास ट्राईपॉड है जो कि इस तरह से जो है कुछ ये खुलेगा और इसका जो है इस तरह से ये होगा हैंडल ऊपर। तो मतलब कि बटन दबा के नीचे आएगा। हाँ, तो इस तरह से जो है कुछ होगा। अभी हम जो है पिक्चर में देख लेते हैं कि किस तरह का जो है इसको रखना है। तो ट्राईपॉड के आगे हमें जो है एक ये तो कुछ नहीं है। ये हमें एक जो है माउंट देखने को मिल गया जिसके आप देख सकते हो। तो ये हमें एक माउंट देखने को मिल गया जिसके अंदर हम अपना फ़ोन लगा पाएंगे और ऊपर जो है माइक्रोफोन लगेगा। और ये है भाई साहब हमारा माइक्रोफोन जिसकी हमें इंतज़ार था। तो भाई साहब ये हमारा माइक्रोफोन जिसका हमें इंतज़ार था। तो ये माइक्रोफोन भी आ चुका है और देख सकते हो यहाँ पे मोबाइल और कैमरे का ऑप्शन दिया हुआ है और यहाँ पे जो है ये सारा लग जाएगा। तो इसके अंदर जो है ये सारी चीज़ें हमें देखने को मिली हैं जिसके आप देख सकते हो। तो मतलब कि ये सारी व्लॉगिंग किट हमें देखने को मिली है। तो ये जो पिस्टल ग्रिप ट्राईपॉड है इस तरह से जो है कुछ होगा। तो यहाँ पे ये पीछे दो इसकी जो लेग्स हैं वो हो जाएंगी ओपन और बाकी ये सारा इसी तरह से जो है काम करेगा। तो अभी जो है हम सारा इसको सेटअप करते हैं। तो अभी ट्राईपॉड के ऊपर हमने माउंट लगाया है और माउंट के ऊपर जो है हम अपनी ये लाइट लगाएंगे। तो लाइट को जो है यहाँ से हम टाइट कर लेते हैं। तो ये लाइट भी हमारी लग चुकी है और लाइट के ऊपर जो है अब हमारा माइक्रोफोन जो है वो अटैच होगा। तो मतलब कि पूरा जो है एक सेटअप्स है ये व्लॉगिंग सेटअप। बस आपने जो है अपना फ़ोन लगाना है। तो इस तरह से जो है ये देख सकते हो इस तरह से हम जो है इसको टाइट कर देते हैं। और ये जो है भाई साहब हमारा पूरा व्लॉगिंग सेटअप जो है वो कंप्लीट हो चुका है। इस तरह से जो है कुछ ये होगा। तो इस तरह से आप देख सकते हो इस तरह से बड़ी इजीली जो है व्लॉगिंग हो जाएगी आपकी। बाकी अगर आपने इसको रखना है तो आप जो है इजीली इसको लेग्स खोल के मतलब के रख भी पाओगे। बाकी इस तरह से जो है व्लॉगिंग होगी माइक्रोफोन वगैरह लगा के। तो अभी जो है हम ट्राई भी कर लेते हैं। यार अभी चेक किया है जो लाइट जो है वो ख़राब है। लाइट जो है वो काम नहीं कर रही। तो ये लाइट जो है हमारे पास ख़राब निकल आई है। तो यार लाइट जो है हमारे पास ये ख़राब निकल आई है। बाकी माइक्रोफोन में जो है मैंने सेल वो लगाया है और देखते हैं कि माइक्रोफोन जो है हमारा वो काम कर रहा है कि नहीं। लाइट हमारी ख़राब है, सेल वगैरह लगा के देखे हैं 2-3 दफ़ा, लेकिन जो है लाइट वो ऑन नहीं हुई। तो माइक्रोफोन में अभी जो है हमने सेल अपना लगाया है और फ़ोन पे जो है स्विच किया है। तो अभी देखते हैं कि हमारा जो है वो माइक्रोफोन वो काम कर रहा है कि नहीं। यार आज की इस वीडियो में इतना ही था। वीडियो को लाइक करना और शेयर करना। बाकी लाइट जो है वो नहीं चली और फ़िलहाल ऐसे ही जो है माइक भी चल रहा है और बाकी सारा जो है वो भी ठीक ही है। मतलब कि लाइट की जो है मैं कंप्लेन करूँगा ज़रूर, देखता हूँ क्या वो आगे से जो है वो कहेंगे। तो आज की इस वीडियो में इतना ही था। वीडियो को लाइक करना। पीस आउट।